सामने आई है। तो समस्या देख लीजिए, ये है, ये देख लीजिए, इसकी क्रैंक जो है वो पूरी कट चुकी है। ये देख लीजिए, इसके पीस घूम गए हैं दोनों के। ये देख लीजिए, ये पीस बिल्कुल ख़राब हो चुके हैं, इसका क्रैंक सीज हो चुका है। ये देख लीजिए, इस साइड से पूरा इंजन खुल चुका है और ये रखा हुआ है इधर पूरा इंजन। और हम इसका इंजन का काम, इंजन जो वर्क है पूरा करवाने वाले हैं। वीडियो में बने रहिए।